हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बर्ड्स कंपेनियन। गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको 8 खानों वाली ब्रीडिंग पेटी बनाकर दिखाने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो को पूरा देखिए गाइस। चलो वीडियो को शुरू करते हैं।
फाइनली गाइस पेटी का जो रिज़ल्ट है वो आपके सामने है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।